हेलो गाइस, नमस्कार। यूट्यूब में आप लोग का स्वागत है। तो आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए हम छत पे हैं, तो छत पे हवा चल रही है और बादल भी देखिए, इतना अच्छा मौसम है। तो सोच रहे आज छत पे वीडियो बना रहे आयुष और अच्छा ट्यूशन से आ गए हैं। तो आज का मौसम सुहाना है, हवा भी चल रही है और बारिश का मौसम है। देखिए बारिश का बादल पूरा एकदम अच्छा वहाँ खड़ी है। तो यहाँ हम छत पे खड़े हैं क्योंकि यहाँ बच्चे मतलब खेल रहे हैं, तो यहाँ बैठ के देख रहे हैं खड़े होकर। और इधर बच्चा भी खड़ा है क्योंकि शाम की 6 बज रहा है, तो 6 बजे हम वीडियो बना रहे हैं। क्योंकि अभी हमारे हस्बैंड भी गए हैं कहीं ऑफिस में, बुलावा आया है तो वहीं गए हैं। देखिए कब आते हैं। तो धीरे धीरे बारिश भी होने लगी, झीसी पड़ रहा है। और आज का रात बारिश में नहाएगा क्योंकि हवा भी चल रही है, तो अच्छा लग रहा है। शाम के समय भी खाना वाना बनाना है, तो अभी खाना वाना तैयारी नहीं किए हैं क्योंकि आज छत पे आए। छत पे ज़्यादा हम आते नहीं हैं, जब कपड़े पे फैलाना होता है तभी आते हैं, ऐसे नहीं आते हैं। चल के दिखा दे रहे हैं नाला। नाला इधर ही हम लोग को सारा कूड़ा वूड़ा उधर फेंकते हैं। अभी हम छत पे हैं, तो इसके बाद हम नीचे जाएंगे क्योंकि शाम